ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଅବିନାଶ। ଅଧା ସତ ଅଧା ଗପ କାହାଣୀ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ସହ ଜଡ଼ିତ, ଯାହାକି 5,500 ବର୍ଷ ଧରି ଆମ ପାଇଁ ଏକ ପହେଲି ହୋଇ ରହିଛି। ମହାଭାରତରେ ବର୍ଣ୍ଣିତ ରହିଛି, ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଥିଲେ ଦ୍ୱାରିକାର ରାଜା, କିନ୍ତୁ ଏକ ଅଭିଶାପ ଯୋଗୁଁ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ଦ୍ୱାରିକା ସମୁଦ୍ର ଗର୍ଭରେ ଲୀନ ହୋଇଗଲା। କୁହାଯାଏ ଆରବ ସାଗର ତଳେ ଆଜି ବି ସେହି ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିବା ନଗରୀ ରହିଛି। ଏହାର ସତ୍ୟତା ନେଇ ଅନେକ ଗବେଷଣା ହୋଇଛି। ବୈଜ୍ଞାନିକ ସମୁଦ୍ରର ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ସ୍ଥାନରେ ଛାନଭିନ୍ କଲେ, ଏହାପରେ କିଛି ଏମିତି ଚିତ୍ର ପଦାକୁ ଆସିଲା ଯାହା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଚକିତ କଲା। ମିଳିଲା ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିବା 1,000,000 ବର୍ଷର ପୁରୁଣା ନଗରୀ। ତେବେ ବୁଡ଼ି ଯାଇଥିବା ଏ ସହର କ'ଣ ସତରେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ଦ୍ୱାରିକା ନଗରୀ? ଆଜି ଆମେ ଏହି ରହସ୍ୟର ଖୋଲତାଡ଼ କରିବୁ। କେବଳ କାହାଣୀ କି କିମ୍ବଦନ୍ତୀର ଦସ୍ତାବିଜ ଜରିଆରେ ନୁହେଁ, ଟିଭି ଇତିହାସରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ କୌଣସି ଟିଭି ଚ୍ୟାନେଲର କ୍ୟାମେରା ଟିମ୍ ସମୁଦ୍ର ଭିତରକୁ ଓହ୍ଲାଇବ, ଆଉ ସମୁଦ୍ରର ଗଭୀର ଜଳରାଶିରେ ଥିବା ସେହି ଅଦ୍ଭୁତ ନଜାରା ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇବ। तैयारी हो गई है, ये मैंने अपना वेट सूट पहन लिया है, लेकिन अब वक्त है समुद्र के बीच में जाने का। मास्क पहनने के बाद बातचीत आपसे नहीं हो पाएगी, क्योंकि वो गार्ड भी लग जाएगा। पूरा लिप को दबाए रखना, बस पूरा लिप दबा के रखना, छोड़ना नहीं, तभी पूरा सिलेंडर में हवा आप सांस ले पाएंगे। गुड, आप पानी में जाइए और सांस इसी तरह लेते हैं। ये कैमरा नीचे रहेगा पानी का और इसके थ्रू सब कुछ रिकॉर्ड होगा, तो अब आगे जो कुछ भी आपको दिखाई देगा वो बिना आवाज के, मेरी आवाज नहीं मिल पाएगी आपको। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଥିଲେ ତ ଦ୍ୱାରିକା ମଧ୍ୟ ଥିବ। ଆଉ ଯଦି ଦ୍ୱାରିକା ଥିଲା ତେବେ ତାର ଚିହ୍ନ ବି ମିଳିବ। ଆଜି News18 କିଛି ଏଭଳି ପ୍ରୟାସ କରିବାକୁ ଯାଉଛି ଯାହାକି ଟେଲିଭିଜନ ଇତିହାସରେ ଆଗରୁ କେବେ ବି ହୋଇନଥିଲା। ଗୁଜରାଟର ସମୁଦ୍ରରେ, ଆରବ ସାଗରର ଗଭୀର ଜଳରାଶି ତଳେ, ସମୁଦ୍ରର 87 ଫୁଟ ତଳେ 5,500 ବର୍ଷ ପୁରୁଣା ଏକ ଅଦ୍ଭୁତ ସହରର ସନ୍ଧାନ। ମହାଭାରତ ଅନୁଯାୟୀ ଯାହାକୁ କି ସ୍ୱୟଂ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ସ୍ଥାପନ କରିଥିଲେ। ମହାଭାରତ କାଳରେ ଯେଉଁଠି ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ରାଜୁତି ଥିଲା, ଆଜି ଆମେ ସେହି ସତର ଗଭୀରତାରେ ପାଦ ଦେବୁ ଯାହା 1,000,000 କାହାଣୀ ଓ ପୌରାଣିକ କିମ୍ବଦନ୍ତୀରେ ମିଳେ। ଆଜି ଆମେ ସେହି ପାଣିର ଲହଡ଼ିକୁ କାଟିକି ଯିବୁ ଯେଉଁଠି ଲୁଚିଛି ମହାଭାରତ ଯୁଗର ଏକ ଏଭଳି ରହସ୍ୟ, ଯାହାକି 1,000,000 ବର୍ଷ ହେବ ସମୁଦ୍ରର ଗର୍ଭରେ ଲୁଚିଛି। ଆଜି ଆପଣ ଏଭଳି ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିବେ ଯାହା ନା ଆପଣ ପୂର୍ବରୁ ଦେଖିଥିବେ ନା ଭାବିଥିବେ। ଅଧା ସତ ଅଧା ଗପ ଆରବ ସାଗର ତଳେ ବୁଡ଼ି ରହିଛି ଏକ ନଗରୀ। ଯଦି ଅଛି ତେବେ ସେ ସହର କ'ଣ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ବସାଇଥିବାର ପ୍ରମାଣ ମିଳିବ? କିଛି ବର୍ଷ ଧରି ଅନେକ ବୈଜ୍ଞାନିକ ଏହି ପ୍ରଶ୍ନର ଜାଲରେ ଛନ୍ଦି ହୋଇଛନ୍ତି। କେତେଥର ସମୁଦ୍ର ଗର୍ଭକୁ ଓହ୍ଲାଇଛନ୍ତି ତାର ହିସାବ ନାହିଁ। ଅନେକ ଥର ହଜିଯାଇଥିବା ସେହି ସହରକୁ ଖୋଜିବାର ପ୍ରୟାସ ହୋଇଛି, କିନ୍ତୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏସବୁ ପ୍ରଶ୍ନର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ମିଳିପାରିନାହିଁ। ଆମେ ବି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଲୁ ଏହି ରହସ୍ୟ ଉପରୁ ପରଦା ହଟେଇବାକୁ ଆମେ ବି ପ୍ରୟାସ କରିବା। ଆଜି ଆମ ଟିମ୍ ବି ସମୁଦ୍ରର ଗଭୀର ଜଳରାଶିରେ ପାଦ ଦେବେ, ଆଧୁନିକ ମେସିନ୍ ଏବଂ କ୍ୟାମେରା ସହିତ ଏକ ରୋମାଞ୍ଚକର ସନ୍ଧାନ କରିବୁ, ଆଉ ପଦାକୁ ଆସିବ ଏଭଳି ଚିତ୍ର ଯାହାକି ଟିଭି ପରଦାରେ କେବେ ବି ଦେଖାଯାଇନଥିଲା। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ କର୍ମନଗରୀର ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଓ ଏକ ଅଦ୍ଭୁତ ଯାତ୍ରା।
और तुम्हें श्राप देती हूँ। नहीं गांधारु। इस प्रकार तेरे वंश का नाश हुआ है। इसी प्रकार तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारे यादव वंश का नाश होगा। ये नगरी जो है वो आठवीं नगरी है, बनी बिगड़ी, खास करके तो या तो कहिए सुनामी, मोटे तौर पर सुनामी, वो समुद्र का ध्वंस आना। जिस प्रकार मेरा नगर डूबा हुआ है, उसी प्रकार तुम्हारा नगर भी समुद्र में डूब जाएगा। से पहले हम लोग को जो अंडर वाटर मिला था, दैट वाज वन बिग वॉल, एक सबसे बड़ी दीवार थी, बहुत बड़ी दीवार थी। पुराण अनुसार द्वापर युगर जो द्वारिका नगरी समुद्र गर्भरे मिसी जाइथिला, जहाँ को सुनामीर स्रोत निश्चिन्ह करिथिला, सही द्वारिका नगरीर प्रमाण मिलिबार दाबी होइछि। सेमिति तो गुजरात को लागिथिबा आरब सागर रे प्राचीन द्वारिकार सन्धान 1995 मसीह आरंभ हो सन्धान बेले मिली 5000 वर्ष पुणा वस्तु दाबी हुए ये सबू हे भगवान श्रीकृष्ण समय प्रकृत कौन समुद्र में लुचि द्वारिका नगरीर प्रमाण आम जाणी ए प्रश्नर उत्तर खोजा एत सहज हेबनी एथिपाई आमको जीवाकु पड़िला अहमदाबाद्रु 500 किलोमीटर दूर द्वारिका अभिमुखे। ଆମେ ଯେଉଁ ଦ୍ୱାରିକା ନଗରୀର ସନ୍ଧାନରେ ବାହାରିଥିଲୁ, ତାର ସ୍ଥାପନା 5500 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ କରିଥିଲେ ସ୍ୱୟଂ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ। କଂସଙ୍କ ଶ୍ୱଶୁର ଜରାସନ୍ଧ ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବା ପାଇଁ ଅନେକ ଥର ମଥୁରା ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିଲେ। ସାଧାରଣ ଲୋକଙ୍କୁ ଯୁଦ୍ଧରୁ ଦୂରେଇ ରଖିବାକୁ ନିଜର ଖାସ୍ ପରିବାରବର୍ଗଙ୍କ ସହ ମଥୁରା ଛାଡ଼ିଥିଲେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ। ଆଉ ପଶ୍ଚିମରେ ଥିବା ସମୁଦ୍ର କୂଳରେ ବସାଇଲେ ଦ୍ୱାରିକା ନଗରୀ। ସେଥିପାଇଁ ତ ଦ୍ୱାରିକାକୁ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ କର୍ମଭୂମି କୁହାଯାଏ। ମାନ୍ୟତା ରହିଛି ଦ୍ୱାରିକାର ଚାରିପଟେ ଥିଲା ଉଚ୍ଚା ଓ ଶକ୍ତ ପାଚେରୀ, ଯେଉଁଥିରେ ରହିଥିଲା ଅନେକ ଦ୍ୱାର। ଏଥିପାଇଁ ଏହାର ନାଁ ଦ୍ୱାରିକା। କୁହାଯାଏ ଗାନ୍ଧାରୀଙ୍କ ଅଭିଶାପ ଯୋଗୁଁ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ, ତାଙ୍କ ବଂଶ ଓ ତାଙ୍କ ନଗରୀ ବଞ୍ଚିପାରିଲା ନାହିଁ। ସୁନାମିର ସ୍ରୋତରେ ସମୁଦ୍ରରେ ମିଶିଗଲା ଦ୍ୱାରିକା। ପୁରାଣର ଏଭଳି କଥା ଭିତରେ ଆମେ ଦ୍ୱାରିକା ପହଞ୍ଚି ସାରିଥିଲୁ। तो अहमदाबाद से 500 किलोमीटर का सफर तय कर हम आखिरकार द्वारका पहुंच चुके हैं। ये भगवान कृष्ण की द्वारका नहीं है, ये आज के ज़माने की द्वारका है। भगवान कृष्ण ने जिस द्वारका को बसाया था वो, जैसा आपको बताया, कि समुद्र के नीचे कहीं विलुप्त हो चुकी है, लेकिन आज की द्वारका आपके सामने है। द्वारकाधीश मंदिर भी है और यहाँ आने का हमारा सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि उस द्वारका को तलाश सकें, उस द्वारका के निशानों को ढूंढ सकें जो भगवान कृष्ण ने विश्वकर्मा से खुद बनवाई थी। आमर लक्ष्य थिला द्वापर युगर द्वारिका को खोजिबा। आम को कहगला यार रास्ता कली युगर द्वारिकार ही देखा जीव, आउ आमे तार संधान रे बाहरी पड़ू। एठी दूररु ही ଦ୍ୱାରିକାଧୀଶଙ୍କ ମନ୍ଦିର ଓ ପତାକା ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଯିବ, ଯାହା ସୂଚାଉଥିଲା ଏବେ ଆମେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ନଗରୀରେ ପହଞ୍ଚି ସାରିଛୁ।
भगवान श्रीकृष्ण जोड़ी हुई रही अनेक लीला किंतु द्वारिकाधीश माने राजा भाव में श्रीकृष्ण भूमिका को नहीं बहुत कम वर्णना रही। द्वारिका हूँ श्रीकृष्ण लीलार सबुठ बड़ साक्षी। आमर भी लक्ष्य से ही द्वारिकार संधान। किसी एभली तथ्य भी रही जहाँकि आधुनिक और पौराणिक द्वारिका को परस्पर सह जोड़ी। किंवदंती अनुसार द्वारिका नगरी थिला एक समुद्र और नदीर मझे। तेरे आज द्वारिकार भी ठीक समान भौगोलिक स्थिति आमको आश्चर्य कला। एक तरफ समुद्र और दूसरी तरफ नदी का किनारा। दुनिया में शायद बहुत कम ऐसे शहर होंगे जिनकी बसावट इतनी खास जगह पर होगी, लेकिन यही वो बातें हैं जो द्वारका को इतना ज्यादा खास बनाती हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है सागर का तेज बहाव। इसे आज हम अरब महासागर के नाम से जानते हैं, लेकिन पहले इसे रत्नागर सागर कहा जाता था। और ये जो किनारा है ये है गोमती नदी का किनारा। यानी आज भी जो द्वारका शहर आप देख रहे हैं, ये पूरा घाट आपको दिखाई दे रहा है, पुल दिखाई दे रहा है, ये पूरा शहर आज भी इस गोमती नदी के किनारे पर बसा हुआ है और दूसरी तरफ अरब महासागर है। यानी आज भी बनावट वैसी ही है जैसी 9,000-10,000 साल पहले यानी कि उस युग में हुआ करती थी जब भगवान कृष्ण द्वारकाधीश थे। द्वारिका नगरी समुद्र रे काहेकि बुड़िला ताकू नहीं आम जानी जे गांधारी अभिशाप ही द्वारिका नगरी को निश्चिन्ह कर दिया। तुम्हारा नगर भी समुद्र में डूब जाएगा। किंतु गोमती नदी कूल द्वारिकाधीश पीठ निकट में आमको किसी नुआ कहानी सुनवा को मिला। द्वारका या राजधानी बनाने के लिए भगवान श्री कृष्ण को एक समस्या तो थी, भूमि नहीं है, जमीन नहीं है, इतनी लैंड नहीं है। वही भगवान श्री कृष्ण ने जो समस्या अपनी थी उसी समस्या को भगवान श्री कृष्ण ने समुद्र देव समुद्र नारायण को बताया, आप हो जो मेरी मदद कर सकते हो। तो समुद्र देव ने एक शर्त रखी भगवान श्री कृष्ण के सामने कि मैं आपको 12 योजन जमीन दे सकता हूँ आपकी राजधानी बनाने के लिए, लेकिन मेरी शर्त यह है कि मैं जितना भूमि दूं, जितना जमीन दूं, वो समय से मुझे वापस करना पड़ेगा, लौटाना पड़ेगा। कहा जाए श्रीकृष्ण का मृत्यु सह से ही समय पूरी जाइथिला आउ समुद्र देवता निज जमी पूरी फेरई नेले। फल समुद्र रे मिसीगला पूरा द्वारिका नगरी। कहा जाए यही बुड़बार प्रक्रिया आज भी लागी रही। यहाँ पर द्वारका के बिल्कुल किनारे पर, समुद्र के किनारे पर ये मंदिर जो है ये समुद्र देवता का मंदिर है। यानी वो देवता जिसने भगवान कृष्ण को द्वारका बनाने के लिए ज़मीन दी। मान्यता ये है कि करीबन 100 किलोमीटर ज़मीन समुद्र देवता ने भगवान कृष्ण को दी थी और उनसे ये वादा लिया था कि जब समय पूरा हो जाएगा तो वो इस धरती को जो धरती समुद्र देवता ने दी है उसको वापस ले लेंगे। और ये देखिए ऐसा लगता है जैसे ये लहरें अपनी जो ज़मीन है, अपना जो हक है उसे वापस मांगने के लिए आ रही हैं। और लोगों की मान्यता भी यही है कि पहले द्वारका बहुत बड़ी थी, बहुत आगे तक द्वारका फैली हुई थी, लेकिन धीमे धीमे करके समुद्र का पानी शहर के अंदर तक आता जा रहा है। यानी समुद्र जो है उस जगह को घेरता जा रहा है। वो जो वादा भगवान कृष्ण ने समुद्र देवता से किया था उस वादे को पूरा होने का वक्त आता जा रहा है। समुद्र अपनी ज़मीन को वापस लेता जा रहा है। दिन ब दिन लहरें और ज़्यादा अंदर तक, शहर के और अंदर तक जाती हैं। गोमती नदी में आप ये देखिए समुद्र की लहरें नदी के अंदर तक पहुँच चुकी हैं। और यही मान्यता है कि भगवान कृष्ण ने वादा किया था समुद्र देवता से कि वो ये ज़मीन उनको लौटा देंगे और इसीलिए समुद्र धीमे धीमे करके अपनी ज़मीन को वापस ले रहा है। यही कहानी तो यह लगुच समुद्र भितर मिलता सामग्री द्वारिका नगरी किंतु जो मैंने श्रीकृष्ण से ही अद्भुत नगरी गवेषण में लगी मतरे समुद्र मिलता सामग्री सह द्वारिका को जोड़ा ठीक नुहे। तो आज पुरातत्व विभाग ने ये खोजबीन करके हमारे सामने ये सबूत रखा है
या ये सारे अवशेष रख दिए हैं और वो जो कह रहे हैं वो हम मान रहे हैं, ऐसा नहीं है। द्वारिका आसवा परे लागिला आमे एक भूल धारणा नहीं आगो को बढ़ुथिलु। मान्यता अनुसार द्वापर युगरु आज पर्यंत मोट 6 द्वारिका समुद्र रे मिसिछि। यह भितर केउटी श्रीकृष्णक नगरी थिला आउ केउटी तांको परवर्ती समयर एक कथा जानिबाकु आम पाखरे कौनसी सूत्र नथिला। सेथिपाई तो समुद्र रु मिलुथिबा सबु अवशेषांश को द्वारिका सह जोड़ा जाए। तेबे समुद्र रु मिलुथिबा अवशेषांश गुड़िकर अर्थ कौन? कौन समुद्र भितरे लुचिछि किछि नुआ रहस्य ना द्वारिका सह जोड़ी होइथिबा कहानी किछि नुआ रूप देबाकु जाउथिला? ଅଧା ସତ ଅଧା ଗପ। 2000 ବୈଜ୍ଞାନିକଙ୍କ ଏକ ଦଳ ଆରବ ସାଗରର ଗଭୀର ଜଳରାଶିରେ ଓହ୍ଲାଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଦ୍ୱାରିକା ନଗରୀକୁ ଖୋଜିବା ନଥିଲା। ସେମାନଙ୍କ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥିଲା ପାଣିରେ ଥିବା ପ୍ରଦୂଷଣ ସମ୍ପର୍କରେ ଯାଞ୍ଚ କରିବା, କିନ୍ତୁ ପାଣି ଭିତରେ କିଛି ଏଭଳି ଚିତ୍ର ଦେଖାଗଲା ଯାହାକୁ ଦେଖି ସେମାନଙ୍କର ହୋସ୍ ଉଡ଼ିଗଲା। ପାଣି ଭିତରେ ବୁଡ଼ି ରହିଥିଲା ପୁରା ସହର, ଯାହାର ନକ୍ସା ମହାଭାରତର ଦ୍ୱାରିକା ସହିତ ମିଶୁଥିଲା। ଆଜି ଆମକୁ ବି ପାଣିର ଗଭୀରତାକୁ ଯିବାର ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆମକୁ ଯିବାର ଥିଲା ସୁରଟ, ଯାହା ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୋଇ ରହିଛି ଏହି କାହାଣୀର ଏକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଂଶ। ପ୍ରାଚୀନ ଦ୍ୱାରିକା ଗପ ନା ସତ, ତାକୁ ନେଇ ରହିଛି ଭିନ୍ନ ମତ। ଏହି ଭିନ୍ନ ମତବାଦ ଭିତରେ ଆମେ ପହଞ୍ଚିଲୁ ଏଭଳି ଏକ ସ୍ଥାନରେ ଯାହା ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ସହ ଜଡ଼ିତ ଏକ ଅଦ୍ଭୁତ ଦୁନିଆ। तो मौजूद है द्वारका के द्वारकाधीश मंदिर यानी भगवान कृष्ण यानी द्वारका के राजा के उस मंदिर में, जिसके बारे में आप सब जानते हैं 4 धाम में से एक धाम। लेकिन ये मंदिर जो आप देख रहे हैं ये भगवान कृष्ण के ज़माने का नहीं है। इस मंदिर को 15वीं-16वीं शताब्दी में बनाया गया और उसके बाद से कई सारे चेंजेस, कई सारे बदलाव इस मंदिर में किए गए। लेकिन जो मान्यता है वो यही है कि ये मंदिर भगवान कृष्ण के परपोते वज्रनाभ ने बनवाया और तब से मंदिर यहीं पर है। और हम जिस सोने की द्वारका की तलाश कर रहे हैं उसका सबसे बड़ा सबूत ये द्वारकाधीश मंदिर खुद है, क्योंकि ये मंदिर उसी जगह पर बनवाया गया जहां पर भगवान कृष्ण का महल था। द्वारकाधीश मंदिर बेस भव्य और विशाल, किंतु कहा जाए जो जगार एवं मंदिर रही ସେଠାରେ ଥିଲା ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ଦରବାର। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ସ୍ମୃତିରେ ତାଙ୍କ ବଂଶଧର ନାତି ଏହାର ନିର୍ମାଣ କରିଥିଲେ। 150 ଫିଟ୍ ଉଚ୍ଚ ମନ୍ଦିର, 52 ଗଜ କି ଧଜା, 7 ମଞ୍ଜିଲା ହେ ଇସ୍ ତରଫ ମେ ଯୋ ସପ୍ତପୁରୀ କା ହେ, 4 ମଞ୍ଜିଲା ହେ ଇସ୍ ତରଫ ମେ ଯୋ 4 ଧାମ କା ହେ। ୟେ ମୁଖ୍ୟ ମନ୍ଦିର ଯୋ ହେ ଦ୍ୱାରକାଧୀଶ କା ଓ ବିଲକୁଲ ସେଣ୍ଟର ମେ ଓ ଚାରୋ ତରଫ ମେ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ କା ପରିବାର ହେ। भगवान द्वारकाधीश के सामने उनकी माँ है देवकी। किंतु आमको कैमरा सह मंदिर भीतर को प्रवेश अनुमति मिलला नहीं, आस्था सह जोड़ी हुई थी आमको यह मानवाक पड़ा। तेरे द्वारकाधीश मंदिर में आम आउ एक अजीब पहली जाल में पड़गल। ଆଉ ଏଇ ନୂଆ ପହେଲି ଦ୍ୱାରିକାର ଅସ୍ତିତ୍ୱକୁ ନେଇ ପ୍ରଶ୍ନ ବି କରେ। ତ ହମ୍ ସୋନେ କି ଦ୍ୱାରକା କି ବାତ କରତେ ହେଁ, ରିସର୍ଚ୍ଚ ହୋତି ହେ, କିତାବେଁ ଲିଖି ଜାତି ହେଁ, ଲେକିନ ସବାଲ ୟେ ଉଠତା ହେ କି ଜବ ସମୁଦ୍ର ମେ ଖୁଦାଇ କି ଜାତି ହେ, ଆର୍କିଓଲୋଜିଷ୍ଟ ସ୍ତମ୍ଭ ନିକାଲତେ ହେଁ, ଅଲଗ ଅଲଗ ଚିଜେଁ ସମୁଦ୍ର ସେ ହାସିଲ କରତେ ହେଁ, ତ ଓ ସବ ସୋନେ କି ବନି ହୁଇ କ୍ୟୁଁ ନହିଁ ହୋତି। ଇସ୍ ବାରେ ମେ ଲୋଗୋଁ କା ଏକ ମତ ୟେ ହେ କି ଅସଲ ମେ ସୋନେ କି ଦ୍ୱାରକା ସୋନେ କି ନହିଁ ବନି ହୁଇ ଥି, ବଲକି ଭାଁ ପର ରହନେ ଵାଲା हर आदमी इतना ज़्यादा खुश था, वहाँ पर हर आदमी इतना खुशहाल था कि वहाँ पर जीवन स्वर्णिम था, सोने जैसा था, और इसीलिए उस द्वारका को सोने की द्वारका मान लिया गया।
ସମୁଦ୍ର ଓ ଗୋମତୀ ନଗରୀର କୂଳ, ସୂର୍ଯ୍ୟ ମନ୍ଦିରର ଅବସ୍ଥିତି, ଏଭଳି ଆହୁରି ଅନେକ ତଥ୍ୟ ରହିଛି ଯାହା ପୁରୁଣା ଓ ନୂଆ ଦ୍ୱାରିକାକୁ ଯୋଡ଼ିଥାଏ। ଏହାର ସିଧା ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏଠାରେ ତେବେ ନା କେବେ ତ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ଦ୍ୱାରିକା ଥିଲା। ଅବଶ୍ୟ ଥିଲା। ଗୁଜରାତ କେ ନାଇଁ, ଭାରତ କେ ଇତିହାସକାରୋଁ ନେ ସର୍ବସମ୍ମତ ହୋକର କହା ହେ କି ୟେ ଧରତୀ ୟେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ କେ ସମୟ କି ଧରତୀ ହେ। ଖୁଦାଇ କରକେ ଗହରାଇ କେ ଅନ୍ଦର ସେ ଏସେ କୁଛ ନିଶାନିଆଁ ପ୍ରାପ୍ତ କି ଗଈ ଯୋ ବତାତି ହେ କି ଇସେ ପହେଲେ ଭି ୟହାଁ କୋଈ ନ କୋଈ ନଗରୀ ୟା ୟେ ମାନବ ଅସ୍ତିତ୍ୱ ଥା ହି ଥା। ଅନୁମାନ କିଆ ଗୟା କି ଓଲ ହୋ ୱାରୀ ପାନି କେ ଅନ୍ଦର ଭି ଦ୍ୱାରକା କା ଦ୍ୱାରକା ହୋ ସକତି ହେ। ପ୍ରାଚୀନ ଦ୍ୱାରିକାର ଅବସ୍ଥିତିକୁ ନେଇ ଆମେ ଅନେକ ଗବେଷକ, ପଣ୍ଡିତ ଓ ବୈଜ୍ଞାନିକଙ୍କ ସହ କଥା ହେଲୁ, ଆଉ ଆମେ ଜାଣିବାକୁ ପାଇଲୁ ଯେ ଦ୍ୱାରିକାର ମୂଳ ଏଇଠି ଥାଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ଏହାର ଶାଖା ଅନେକ ଦୂର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଲମ୍ବିଛି, ହୋଇପାରେ 700 କିଲୋମିଟର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। अगर आपने सीप में बंद मोती को देखा होगा तो आपको एहसास हो जाएगा कि वो उसको किस कदर संभाल के रखती है। समुद्र का भी कुछ ऐसा ही हाल है। समुद्र कभी भी आसानी से अपने राज नहीं खोलता। और अगर आज हम सोने की इस नगरी के बारे में बात कर पा रहे हैं तो इसकी वजह है पिछले 20-25 साल की रिसर्च और मेहनत। लेकिन हमारी कहानी की शुरुआत यहाँ नहीं होती। हमारी कहानी की शुरुआत होती है सूरत में, जहाँ पर समुद्र की खुदाई के दौरान एक दीवार मिलती है और उस दीवार का राज जानने के लिए वहां मौजूद हैं मेरे सहयोगी जनक दवे। सूरत रे मिलथिबा प्राचीन पाचेरी संपर्क रे जानिबाकु आमर द्वितीय टीम सूरत रे थिला। आमे आपनकु कहि सारिछु जे अरब सागर रे प्राचीन द्वारिका को खोजिबार प्रयास 1995 मसीहारु आरंभ होईछि, किंतु सबुठु बड़ सफलता मिलथिला सूरत रे, आउ एही संधान थिला एक बड़ संजोग। समुद्र प्रदूषण जानिबाकु एक टीम समुद्र रो 800 फुट तळकु जाईथिला, किंतु समुद्र भितरे तांकु किछि अद्भुत चित्र देखा गला, जहाकु बुझिबाकु ओसेन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट रो सदस्य निज सह किछि प्रत्नतत्व विभाग रो वैज्ञानिक को नै गले, ଯାହାପରେ ସମୁଦ୍ରର 800 ଫୁଟ ତଳେ ଏକ ବଡ଼ ପାଚେରୀ ମିଳିଥିବାର ଦାବି କରାଗଲା। ଗବେଷଣା ପରେ ଏହାକୁ ପ୍ରାଚୀନ ଦ୍ୱାରିକାର ଏକ ଅଂଶ ବୋଲି ମାନି ନିଆଗଲା। ଦାବି କରାଗଲା ସୁରଟର ଡଭାରୀ ଗାଁ ନିକଟରେ ଏହି ପାଚେରୀ ମିଳିଛି। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ କର୍ମଭୂମିର ରହସ୍ୟ ଦ୍ୱାରିକାର ଏ ଅଧା କାହାଣୀ। ରହସ୍ୟ ଏ ରୋମାଞ୍ଚର ଯାତ୍ରା ଏଇଠି ସରୁନି, ଆହୁରି ଅନେକ କାହାଣୀ ଓ କିମ୍ବଦନ୍ତୀ ରହିଛି ସୁରଟରେ। ସେହି ରହସ୍ୟ ଉପରୁ ଆମେ ପର୍ଦ୍ଦା ହଟେଇବୁ ଆସନ୍ତା ସପ୍ତାହରେ। ଅଧା ସତ ଅଧା ଗପକୁ ଏଇଠି ରଖୁଛୁ। ନମସ୍କାର।